दवा खाने के बाद भी आपको जा नहीं रही है और खांसते खांसते एकदम बिल्कुल मुंह लाल हो जा रहा है, तो आज मैं 2 मिनट में बिल्कुल ऐसा नुस्खा बता दूंगा जिसको घर पे अगर बना लेंगे और कर लेंगे 2 मिनट में खांसी, जिद्दी से जिद्दी खांसी इस तरह का चुटकी बजाते ही गायब हो जाएगा। इसी के बारे में जानते हैं। खांसी ऐसी जो यहाँ पे गले में दर्द भी होने लगता है और खांसते खांसते एकदम कफ जैसा, बिल्कुल कफ, पीला पीला कफ गिरने लगता है, तो वैसी स्थिति में हम क्या करें और क्या ना करें। इस स्थिति में सबसे पहले आप कुछ भी ऐसे वस्तु ना खाएं जिससे आपको गले में दिक्कत हो, जैसे ठंडा पानी या फल वगैरह का सेवन ना के बराबर करें।